एक हरे भरे घने जंगल में सुबह की धूप पेड़ों के बीच से छनकर जमीन पर गिरती है। पक्षी चहक रहे हैं और हवा हल्की हल्की बह रही है। जंगल में सब कुछ शांत और सुंदर दिख रहा है। हिरणों का झुंड पानी पी रहा है, बंदर पेड़ों पर खेल रहे हैं और हाथी का परिवार नदी के किनारे रेत में नहा रहा है। जंगल में सब अपने अपने काम में व्यस्त हैं। अचानक जंगल के बीच से एक जोरदार धड़ाम की आवाज आती है। सभी जानवर डर कर रुक जाते हैं। चारों ओर खामोशी छा जाती है। हाथी, भालू और एक चतुर बंदर मिलकर उस आवाज की ओर जाते हैं। घने पेड़ों के बीच से रास्ता बनाते हुए वे आगे बढ़ते हैं। वे देखते हैं कि जंगल के बीच एक बड़ा सा गड्ढा बन गया है। पास में कुछ पेड़ गिर गए हैं, जैसे किसी ने जोर से धक्का दिया। गड्ढे के पास एक नई बनी हुई छोटी गुफा दिखाई देती है। अंदर हल्की रोशनी टिमटिमा रही है। सभी जानवर हैरान होते हैं कि यह गुफा कल तक तो यहाँ नहीं थी। गुफा के अंदर से नीली चमक निकल रही है। भालू और हाथी डरते हैं, लेकिन बंदर हिम्मत करके अंदर झांकता है। अंदर उन्हें एक चमकता हुआ जादुई पत्थर मिलता है। वह हल्का सा हवा में तैर रहा है और